दोस्तों, गिरगिट के बारे में तो आपने सुना ही होगा, लेकिन क्या आपको पता है गिरगिट की विशेषता क्या है? गिरगिट की विशेषता है उसकी आँख, जिनसे ये अलग-अलग दिशाओं में एक साथ देख सकते हैं। यह विशेषता उनके अलावा किसी सरीसृप के पास नहीं होती है। गिरगिट की लंबी चिपचिपी जीभ होती है, जिसकी लंबाई उनके शरीर से दुगना हो सकती है। शिकार को पकड़ने के लिए ये मुंह से जीभ को बिजली की गति से बाहर निकालते हैं। फैक्ट नंबर 2, शार्क कभी सोती नहीं है, क्योंकि शार्क को ऑक्सीजन की काफ़ी ज़रूरत होती है, इसलिए वह लगातार पानी में तैरती रहती है और कभी सोती नहीं है। सबसे ज़्यादा खून शार्क के अंदर होता है। शार्क में 190 से 220 लीटर तक खून होता है।